दोस्तों सब भाई कैसे हो? ठीक हो? तो वैसे ठीक है। मैं मोहम्मद शान अली बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। ये देखें, दो ब्रीडर हैं माशाल्लाह, अच्छे क्वालिटी में, एक नंबर है। राजनपुरी हैं, ब्लक में क्रॉस आते हैं, बिल्कुल प्यारे खूबसूरत राजनपुरी बकरे हैं माशाल्लाह। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इंशाल्लाह और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी। दांतों में दो हैं, दोनों दो दांत हैं। ये देख, ये दो दांत हैं, वो वाली, ये भी दो दांत हैं। और जिस भाई को चाहिए ना, इंशाल्लाह मेरा नंबर पर रब्ता करें, 0341 625 71 सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इंशाल्लाह और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेगी। 70 हज़ार मांग रहे हैं जोड़े का। 70 1,40,000। ये सीधा कर। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इंशाल्लाह और भी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। सब भाइयों दोस्तों को मैं इंशाल्लाह आज खस्सी बकरों का दीदार भी करवाऊंगा, और उसमें से जिस भाई को पसंद आए ना वो वेट करें इंशाल्लाह मेरा। मैं आज जा रहा हूँ खस्सी बकरे बनाने के लिए, जो इस साल के लिए तैयार होते हैं बकरे, वो भी मिल जाएंगे इंशाल्लाह। मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहेंगी। और मेरा व्हाट्सअप नंबर 0341 625 71 सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह अच्छे क्वालिटी वाले ब्रीडर हैं, ज़बरदस्त माशाल्लाह। 70 हज़ार मांग रहे हैं इसका, और भी गुंजाइश हो सकती है, कमी पेशी हो जाएगी इंशाल्लाह। बकरे अच्छे हैं दोनों।